सामना लाइव न्यूज चैनल में आपका स्वागत है। मैं अशफाक अली। देखते हैं आज की खास खबर। समाज सेवी निसार खान के साथ बाढ़ वासियों ने किया सड़क जाम। 4 दिन से बिजली नहीं आने से थे परेशान। प्रदेश छतरपुर जिले के वार्ड नंबर 4 से समाज सेवी निसार खान ने बाढ़ वासियों के साथ महुआ रोड पर चक्का जाम करते हुए विद्युत विभाग से समस्या के निराकरण की मांग उठाई। लोगों का कहना था कि 4 दिन से बिजली गुल हो गई है, कोई सुधार नहीं रहा है। घर उनके बच्चे बूढ़े परेशान हो रहे हैं। इस भीषण गर्मी में बिजली नहीं आने से लोग परेशानियों का सामना कर रहे हैं। इसलिए नाराज होकर बाढ़ वासियों ने सड़क जाम कर दिया, जिसे पुलिस ने समझाई देकर खुलवाया। शासन तेरी तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। शासन तेरी तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। बिजली विभाग मुर्दाबाद, बिजली विभाग लोगों को भगाया गया है। तो आज मजबूरन होकर इनको बच्चों को भी रहना पड़ा। तो ये शासन प्रशासन की जवाबदारी मेरी अपील है, गुजारिश है कि इनकी समस्याओं का समाधान करें और बिजली विभाग के जो भी अधिकारी हैं यहाँ आए, उनसे बात करें और उनका काम करें। बस इतनी सी मांग है शासन को, जानकारी देनी होगी, इन सभी के बारे में सोचना होगा। रोड पे आइए, बिजली कटौती है। अरे तो हमारे भी क्या आना चाहिए। और